है, एंजॉय करनी है अपनी जिंदगी। अरे तुम सब चले जाते हो ऑफिस, मैं बुढ़िया अकेली घर में यहाँ वहां हांडती फिरती हूँ। मुझे पोता पोती चाहिए बस। सुन लिया तुम दोनों ने? अरे माँ सॉरी। अब समझ में आ गया होगा ना तुम्हें? हाँ समझ गया, वो थोड़ी सी कंफ्यूजन हो गई थी ना वो इसीलिए। खैर अब माँ ने बोला है तो उनकी बात तो माननी पड़ेगी ना, उनकी बात टालना अच्छा बात नहीं है। तो